नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल टेक्निकल सपोर्ट में। और आज हम जानेंगे कि एलजी की सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में खड़खड़ाने की आवाज़ क्यों आती है और कौन सा पार्ट ख़राब होता है। तो आज हम इसके बारे में आपको बताएंगे और इसका सॉल्यूशन कैसे होता है वो भी सब बताएंगे। बने रहिए हमारे वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले वॉशिंग मशीन का पल्सेटर ओपन कर रहे हैं। ये देखिए इस तरह से कितनी कीचड़ है इसके अंदर। तो हमने इसका ये ऊपर का कैप खोल कर और स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से इसका स्क्रू खोल लिया। एक स्टील का स्क्रू लगा रहता है और इसको अब अलग कर लिया है। अब इसको पहिए को ऊपर उठाना है, पल्सेटर को। ये जाम है बहुत बुरी तरीके से, इसमें थोड़ा ताकत लगाना पड़ेगी उठाने के लिए। ये ताकत लगाया तो बाहर आ गया। कितनी कीचड़ है आप देख पा रहे होंगे, कितना गंदा था। ये बाहर कर लिया है। अब हम इसका ये बैक कवर ओपन करने जा रहे हैं। बैक कवर ओपन करके आपको दिखाएंगे गियर बॉक्स को हम कैसे रिप्लेस करते हैं। तो सबसे पहले ये बेल्ट उतारने की कोशिश करना है पेचकस से। ये भाई पेचकस से ओपन हटा रहा है, तो हमने निकाल लिया है बेल्ट को। और अब गियर बॉक्स को निकालने के लिए ये पेचकस लगा रहा है नीचे से। ये नीचे से कोशिश कर रहा है भाई हमारा साथी, लेकिन ये नीचे से निकलेगा नहीं। इस वाले मॉडल में नीचे से नहीं निकलता है, क्योंकि इसमें पूरा अलग करना पड़ता है। ये आप ग्रे कलर का ये पोर्शन देख पा रहे होंगे, ये वहाँ पूरा अलग होगा तब जाके निकल पाएगा, नहीं तो ये खुल भी गया तब भी ये बाहर नहीं निकल पाएगा। दोस्तों गियर बॉक्स चेंज इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये आवाज़ कर रहा था पल्सेटर घूमने में, और आवाज़ की वजह से मशीन प्रॉपर चल नहीं पा रही थी। काफ़ी लोड लेके चल रही थी, खड़खड़ाने की आवाज़ आ रही थी, इसलिए गियर बॉक्स ख़राब हो जाता है तो हमें चेंज करना पड़ता है। तो अब हम इसका इस पहले ये 10 नंबर का एक नट लगा रहता है, इसको खोल लेंगे स्पिन वाले मोटर में से। और इसके साइड स्क्रू और ये नीचे वाला जो स्क्रू है उनको हम खोल लेंगे, तो ये पूरा बाहर आ जाएगा। ये ग्रे कलर का पूरा हिस्सा ये पूरा बाहर आ गया है, हमने स्क्रू खोल लिए हैं। और अब आपको डायमंड शेप का ये दिख रहा होगा गियर बॉक्स, इसको ये हम खोल रहे हैं। इसी की वजह से दिक्कत आ रही थी। हम नया रिप्लेस करेंगे इसको, ये रिपेयर भी नहीं होता है दोस्तों। तो अब हम इसको निकाल के आपको बताते हैं। ये हमने स्क्रू खोल लिए, ये निकाल लिया है। इसके अंदर से गेयर कट जाते हैं। अभी हमारे पास नया वाला है, तो नया वाला गेयर हम ये गियर बॉक्स को डाल के आपको बताते हैं, चेक कराते हैं। ये अब हम फिट कर रहे हैं। फिट कर लिया है ये हमने, और इसके स्क्रू लगा देते हैं बढ़िया से। और स्क्रू लगाने के बाद फिर उसको हम पूरा कंप्लीट फिट करेंगे। फिट करके आपको दिखाएंगे हमारी मशीन स्मूथली चलेगी, उसमें कोई आवाज़ भी नहीं करेगी। हमने फिट कर लिया है बढ़िया, चेक भी कर लिया, घुमा के हमने ये देख लिया है। नहीं तो ये रोटेट करने पे आवाज़ आ रही थी इसमें बहुत ज़्यादा वो। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, और इसको कमेंट में मुझे लिख के बताएं अगर आपको कोई दिक्कत परेशानी आ रही है। थैंक यू दोस्तों।